ये हैं दुनिया की सबसे खतरनाक डॉग ब्रीड्स, मगर लास्ट वाला तो इतना ज़्यादा खतरनाक है कि वो शेर से भी सलाम दुआ कर सकता है। जिसमें नंबर 3 पर है डोगो अर्जेंटीनो, जो बिल्कुल पिटबुल की तरह दिखता है, मगर ये पिटबुल से भी कहीं ज़्यादा खतरनाक है। और नंबर 2 पर है डोबरमैन पिंचर, जिसको पालने वाले को सिक्योरिटी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये किसी सिक्योरिटी से कम नहीं है। लेकिन नंबर 1 वाले को देखने से पहले लाइक करके सब्सक्राइब कर लो। नंबर 1 पर है सेंट्रल एशियन शेपर्ड, जो कोई डॉग नहीं बल्कि एक मॉन्स्टर है, जो एक शेर को भी आराम से टक्कर दे सकता है।